सही बात सर। ये कुआं है। ये देखिए, ये एक नंबर बना है कभी। ये स्विमिंग पूल है छोटा सा। कोई कुर्सी बनाई होगी यहाँ, वो जो बैठते हैं ना विदेश में, वो सेम वैसा ही बना दिया उन्होंने। हैं? हाँ। एक कटोरी लगाई है। ये बाहर है। ये बार है, ये पहिए वाली मेज है। एक घर यहाँ है। आदमी हो ना। भाई, अरे एक वीडियो बना लेता हूँ, एक वीडियो बना लेता हूँ इधर से। ठीक है, अंदर की, ये अंदर का रूम है भाई, एक नंबर का। ओके भाई, थैंक यू। हाय राम तेरी मोया।
चॅनल येत आहे ना रश्मीची माहिती येत आहे ना सोनी चॅनल. लो भाई इसका वाला कोड 4 बार छक्के है 666 है ना. मैंने वो बना दी बस अच्छा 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 ऑफ करो तो अपन सामने बैठ गिर जाएगा. अच्छा अच्छा नहीं होगी वो अपलोड होगी है